बंदर को बीच पे एक इंसानी बच्चा मिलता है। वो समझ नहीं पाता, उसे अपनी झोपड़ी पे ले जाता है। बच्चा देख वहां के जानवर भी बच्चे के पास आ जाते हैं। वे उसे देखते हैं। तभी बंदर को उसके डायपर से एक लेटर मिलता है जिसमें बच्चे का जन्मदिन है आज। फिर साइड में जाकर बंदर तुरंत सोचता है और तुरंत एक पेड़ से शहद निकालता है। अब बंदर शहद को बच्चे के पास लेकर जाता है। बच्चे के जन्मदिन पर अब सारे जानवर मिलकर शहद खाते हैं। फिर उसके बाद बंदर वहां बच्चे को झूला झुलाता है। फिर सारे जानवर बच्चे के लिए फल ले आते हैं। ऐसे अब बच्चे को नई फैमिली मिलती है। अब आपकी बारी। लाइक, सब्सक्राइब।